यहाँ शेरों के 4 झुंड हैं और इनका अपने इंसानी पड़ोसियों यानी मासाई लोगों से लगातार संघर्ष चलता रहता है। मासाई लोग रोजी रोटी के लिए मवेशियों पर निर्भर हैं। जब शेर इनके जानवरों पर हमला करते हैं तो जवाब में मासाई उन्हें मार डालते हैं। ये यहाँ हजारों सालों से योद्धाओं और शिकारी जानवरों के बीच जारी एक पुराना संघर्ष है। पिछले 20 वर्षों में यहाँ इंसानी आबादी लगभग 3 गुना बढ़ गई है और शेरों के साथ इनका संघर्ष अब संकट का रूप ले चुका है। क्रेग